As you all are aware that today is the last session on capacity building program, and we will be discussing two modules today. That is first on empathizing services, and the second one is on mindfulness. Capacity building program, the main motto of FHRAI and FHRAI IHM was to retrain the skills. जो skills हम हमने हैं, उनको revise करना. So that we are industry ready, जब guest अभी COVID जैसे कम हो रहा है, when people start traveling back to hotels, we are ready in full go to welcome them all with a warm smile and open hearts. I hope this complete module on interpersonal skills have been sufficient enough to boost all your skills and keep you motivated to work as a hospitality professional ahead. I, Ashima Chatterjee Mishra, again welcome you on behalf of the fraternity of FHRAI and FHRAI IHM for this capacity building program. Before we begin the session today, we will just have a look at what we had done last session. So last session hamara listening skills pe tha, aur isme humne discuss kiya tha ki listening ko hum kitna neglect karte hain, but ye conversation ka kitna ahem hissa hota hai. इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट कि हम खुद का एक रिव्यू करें कि हम कितना सुनते हैं और कितना एफिशिएंटली सुन के रिस्पॉन्ड करते हैं. हमने लिसनिंग के प्रोसेसेस के बारे में समझा, डिफरेंट टाइप्स ऑफ लिसनिंग के बारे में डिस्कस किया था, और सबसे इम्पॉर्टेंट बैरियर्स ऑफ लिसनिंग को समझा था और डिस्कस किया था कि उसको हम कितना मिनिमाइज कर सकते हैं, क्योंकि वो ख़त्म तो हो नहीं सकते, उसको हम कितना कम कर सकते हैं ताकि our listening process becomes effective. The session for today, I'd like to begin with this word. ये phrase हमने बहुत बार सुना है hotel में, other service sector में, हमारे manager या supervisor ने जरूर बोला है. अपने आप को दूसरे की जगह रख के देखो. Always put yourself in the customer's shoes or in your guest's shoes. Training managers ने बोला है हमें. What does it simply mean? Now all the men, all the male attending the session today, अगर आज के दिन में आपको high heels पहन के पूरा दिन काम करने बोलूं, या all the female or the ladies attending the session उनको बोलूं कि हम लोग male shoes पहन के आज काम करें दिन भर, once we wear it for certain time, we will understand के एक दूसरे के shoe में fit होना कितना मुश्किल होता है और दूसरे को कितना प्रॉब्लम होता है. दैट इज अ मेटाफर दैट वी यूज टू शेयर दैट टू अंडरस्टैंड हाउ डू वी फील व्हेन वी आर इन अदर्स प्लेस. दैट्स व्हाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि दूसरे इंसान को समझने के लिए उसके जगह पे खड़ा होना जरूरी है. उसकी सिचुएशन में खड़े होकर फील करना बहुत जरूरी है कि उनको क्या फील हो रहा है. So in hospitality, it is very important to understand how a guest is feeling. That we can only do by standing in his place. हमें ये समझना कि अगर मैं गेस्ट हूँ तो क्या मुझे ये सिनेरियो ठीक लग रहा है, मुझे ये सर्विस ठीक लग रही है या नहीं. अगर हम ये फील कर पाए गेस्ट का पर्सपेक्टिव और उसके हिसाब से हम फिर डिजाइन करके दें सर्विस, then we will be able to empathize with the guest. So to empathize with somebody, to show empathy, first step होता है कि आप समझे कि आगे वाले को क्या फील हो रहा है. I understand now how you are feeling. If you understand that feeling, that is the first step to begin with empathy. So when we are talking about empathizing service, what do we mean by empathy? It means an art of understanding and acknowledging a person's feelings and needs. सामने वाले की जरूरतों को समझना, उनकी भावनाओं को समझना, उसको acknowledge करना कि हाँ आपको बुरा लग रहा है, you also understand कि आपको ये चीज बुरा लग रहा है, ठीक है, and then you find a solution for it. Empathy is the key ingredient or element for emotional intelligence. फर्स्ट क्लास जब हम लोग कर रहे थे ये इंटरपर्सनल स्किल्स पे, तब हमने डिस्कस किया था इमोशनल इंटेलिजेंस पे. इट इज इमोशनल इंटेलिजेंस मींस कि आप अपने इमोशंस पे कितना कंट्रोल रख के
दूसरे के इमोशंस को समझ के आप रिप्लाई करते हो, दैट इज कॉल्ड बीइंग इमोशनली इंटेलिजेंट। अपने इमोशन को समझे, कंट्रोल करें और दूसरे के इमोशन को समझ के रिप्लाई करें। उसके लिए एम्पथी एक बहुत की इंग्रेडिएंट होता है। सी व्हेन डू पीपल गेट इमोशनल इन अ डिस्ट्रेस सिचुएशन, जब कुछ बुरा हो रहा होता है या कुछ नेगेटिव सिचुएशन में है या कोई बुरी खबर आई, तब लोग पीपल ऑल्सो गेट इमोशनल इन अ वेरी हैप्पी सिचुएशन, बट मोस्टली नेगेटिव इमोशनल सिचुएशन में एम्पथी की जरूरत आती है। हम लोगों के साथ एम्पथाइज करते हैं कि अच्छा मैं समझती हूँ कि आपके साथ क्या हो रहा है। सो इमोशनल इंटेलिजेंस इज अ की यू नो स्किल जो कि हॉस्पिटैलिटी में होना चाहिए, और उसके लिए एम्पथी दिखाना बहुत जरूरी है और एम्पथी समझना बहुत जरूरी है। देखिए, आपने दो टर्म सुने हैं, एम्पथी एंड सिंपथी। एक्चुअली देर आर थ्री टर्म्स, फर्स्ट इज एपथी, देन इज सिंपथी, देन इज एम्पथी। एपथी होता है कि आप अपने बारे में ही सोचते हैं, सिंपली उसका मीनिंग बोल सकते हैं सेल्फ सेंटर्ड होना। अगर आप चार लोगों के साथ एक प्रॉब्लम सिचुएशन में हैं, आप अपने आप को बचा लिए, बस बाकी तीनों का क्या हुआ, यू आर नॉट कंसर्न, दैट इज कॉल्ड एपथी, यू आर नॉट कंसर्न एट लीस्ट। बट कमिंग टू सिंपथी, आप कंसर्न शो करते हो पर आप उनके लिए कुछ नहीं करते हो, आप बच गए पर बाकी जो तीन प्रॉब्लम है उनके लिए आप सिंपथी शो करते हो, आई एम वेरी सॉरी फॉर यू, आई एम फीलिंग बैड फॉर यू, पर आप उनके लिए कुछ करते नहीं। थर्ड एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज एम्पथी। व्हेन यू फील बैड एंड यू डू समथिंग, यू फील के हाँ दे आर इन अ प्रॉब्लम, यू से दैट आई अंडरस्टैंड आपको कैसा फील हो रहा है, मैं समझ सकती हूँ आपके आपको ऐसे सिचुएशन में क्या फील हो रहा है, और आप उनको उस सिचुएशन से निकलने का कोई सोल्यूशन, पॉसिबल सोल्यूशन ऑफर करते हैं। सो एपथी एज अ वर्ड इट इज नॉट यूज वेरी मच, सेल्फ सेंटर्ड और सेल्फिश आर द कॉमन टर्म्स वी यूज। सिंपथी एक ऐसा वर्ड है जो हमारे लिए डिक्शनरी में होनी नहीं चाहिए, एटलीस्ट नॉट फॉर हॉस्पिटैलिटी पीपल। हमें सिंपथी दिखानी ही नहीं है कि किसी को कोई सिचुएशन नेगेटिव सिचुएशन में है उसको आई एम सॉरी फॉर यू नहीं बोलना है। You have to say, I understand what you are feeling. You have to do something about him. आपका एक subordinate आके आपको बोलता है कि सर आज मैं लेट हो गया क्योंकि मेरे घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी हो गई है। Just saying, oh, I'm sorry for your situation does not work. You have to say, oh, I understand तुम्हें कैसा लग रहा है और तुम क्यों लेट हो। अच्छा एक काम करो, आज जल्दी काम खत्म करके चले जाना and I'll give you a number of a good doctor. अपने family member को वहां लेके जाओ और show him there. So that is called the second situation is called showing empathy, and people will really look forward to you, they will look up to you if you are empathize with people. So our dictionary ideally should be, the word sympathy should get replaced by empathy. Sympathy, it goes beyond feeling for people. मुझे आपके लिए बुरा लग रहा है, आई एम फीलिंग सॉरी फॉर यू, दैट इज नॉट एम्पथी। एम्पथी इज आई एम फीलिंग सॉरी विथ यू, मैं समझ सकती हूँ कि आपको कैसा महसूस हो रहा है अभी। सो वी हैव टू शिफ्ट आवर व्यू पॉइंट फ्रॉम फीलिंग फॉर यू टू फीलिंग विथ यू। आई एम सॉरी, फीलिंग सॉरी फॉर यू, इससे हमें शिफ्ट करना है कि आई एम फीलिंग sad or depressed with you. मैं समझ सकती हूँ कि तुम्हें कैसा लग रहा है, मैं तुम्हारे साथ हूँ in this situation. That's showing empathy. Now, how do we empathize? Because अपने situation को neglect करके दूसरे के situation को acknowledge करना, feel करना is a very big skill. So how do we empathize? We can do it by taking care of four things. Firstly, we need to be observant using all our senses. Second, we need to listen with open mind. Third, we need to understand others' perspective. And fourth, we need to respond appropriately. So, ये जो चार points है, इसका acronym BLUR, B-L-U-R, be observant, listen, understand others' perspective and respond. ये ब्लर चीज आप याद रखिए, द टर्म ब्लर, तो इससे आपको याद रहेगा कि चार स्टेप्स आपको क्या करने हैं
जिससे कि आप दूसरों के साथ एम्पथाइज कर पाए और सही ढंग से सिचुएशन को समझ के सर्विस दे पाए. सो लेट्स डिस्कस ईच स्टेप. फर्स्ट इज बी ऑब्जर्वेंट. सी बहुत बार हम लोग का ध्यान हर चीज को देखते हैं, पर हम उसको कितने ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं ये मुद्दा है. वी आर लुकिंग एट डिफरेंट थिंग्स बट हमारा फोकस उस पर कितना अच्छा है, दैट इज बीइंग ऑब्जर्वेंट. बीइंग ऑब्जर्वेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इट्स एक्चुअली हॉस्पिटैलिटी में ये हमारा की स्किल है. आप रियलाइज कीजिए कि हर काम में हमें ऑब्जर्वेंट होना जरूरी है. आप कमरे बना रहे हैं, डस्टिंग कर रहे हैं, आपको ऑब्जर्वेंट होना जरूरी है. आप टेबल पे बहुत अच्छे से दूर से मार्क कर सकते हैं कि धूल के कण वहां पे टेबल पे है या नहीं. The speck of the dust is there or not, you are that observant. Picture frame पे dust है या नहीं. आप खाना बना रहे हो, you have to be observant के कोई unwanted particles खाने में ना गिर जाए, hair, you know, dust, some paper, something. आप glass साफ कर रहे हो, you are so observant कि glass में एक भी finger marks नहीं है, plate पे एक भी finger marks नहीं है. ये हमारा एक basic skill है. And we need to not only be observant about our surrounding and the hard things, we also need to be observant about people's attitude, behavior, body language, everything. That's why when we talk about observant, first is be alert. अपने दिमाग को हमेशा present में focus रखिए, alert में इसमें रहिए कि आपके चारों तरफ क्या हो रहा है, आप उसको सही से समझ पाए. Keep your radars on and use all your senses. See, whenever you are working, you are anywhere, all your senses should be active. आप सुन रहे हैं कि आपके आसपास क्या चल रहा है, आप सब कुछ ऑब्जर्व कर रहे हैं आपको से. इफ देयर इज एनी स्मेल, योर ऑल योर सिक्स सेंसेस, टच, स्मेल, फील, हियर, सी, टेस्ट, एवरीथिंग, जहां पे जिस एरिया पे है आपका रेडार हमेशा ऑन रहना चाहिए. यू शुड कीप लुकिंग फॉर नॉन वर्बल क्लूज. लोगों के बिहेवियर के नॉन वर्बल क्लूज को आप ऑब्जर्व करें ताकि आप लोगों का बिहेवियर अच्छे से मॉनिटर कर सकते हैं. एंड प्रैक्टिस आई फॉर डिटेल. ये आई फॉर डिटेल आपको बहुत बार बोला गया होगा कि यू शुड हैव एन आई फॉर डिटेल. इंडक्शन के टाइम में बोला गया है. इनफैक्ट जब मैं एचआर टीम में आई यूज्ड टू गो फॉर हायरिंग, हमारे लिए एक क्राइटेरिया ही था कि इफ द पर्सन हैज अ बिट ऑफ आई फॉर डिटेल उसको हम हायर करें. दैट वाज वन ऑफ द क्राइटेरिया फॉर हायरिंग पीपल इन हॉस्पिटैलिटी. इट इज सो इम्पोर्टेंट कि आप छोटी छोटी चीजों को समझे, उसको एनालाइज करें, उसको ग्रैब करें, ताकि उसकी वो इंफॉर्मेशन जो आपने ग्रैब किया, जो डिटेल आपने नोटिस की, उसका आप अच्छे से यूटिलाइजेशन कर सकते हैं. आई गिव यू अ गुड एग्जांपल हाउ वी यूज दिस. सो देयर वाज अ गेस्ट हु वाज स्टेइंग इन वन ऑफ माय होटल्स वेयर आई वाज वर्किंग अर्लियर. तो गेस्ट ने शाम को जॉगिंग के टाइम में होटल के गार्डन में एक एरिया में मिनी फुटबॉल फील्ड नोटिस किया. एंड शाम को जब वो डिनर कर रहे थे, जो एफएमबी सर्वर था, ही आस्क्ड हिम आपके होटल में मैंने एक फुटबॉल फील्ड देखा, वो क्यों है. तो सर्वर ने बोला कि होटल का स्पोर्ट्स एक्टिविटी चल रहा है, डिपार्टमेंटल स्पोर्ट्स, जो हमारा एम्प्लॉय एंगेजमेंट एक्टिविटी होता है, वो चल रहा है. तो वो एक जगह है जहाँ पे हम सारे स्पोर्ट्स करते हैं, कभी उसको फुटबॉल फील्ड बना लिया, कभी मिनी क्रिकेट फील्ड बना लेते हैं, वॉलीबॉल, ये सब, बैडमिंटन, सब वहीं पर हम लोग खेलते हैं. सो गेस्ट सेड ओके. बट द सर्वर वॉज वेरी observant in noticing the body language. उसका eye for detail बहुत अच्छा था. उसने अच्छे से नोटिस किया कि जब गेस्ट ने एक क्वेश्चन पूछा फुटबॉल फील्ड के बारे में, उसके आंखों में एक चमक थी, टोनालिटी में एक यू नो एंथुसियाज्म था, जिससे दिखता है कि गेस्ट इज इंटरेस्टेड इन फुटबॉल, या वो प्लेयर है या वो फुटबॉल फैन है. सो नेक्स्ट डे द सर्वर केम टू एचआर एंड सेड कि मैम, अगर आज हम लोग कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे तो क्या हम ऐसा कुछ प्लान कर सकते हैं. कल मुझे समझ में आया कि गेस्ट इज वेरी इंटरेस्टेड इन फुटबॉल, सो हम एक फ्रेंडली मैच ऑर्गेनाइज कर सकते हैं हमारे कुछ एम्प्लॉयज, एंड वी विल कॉल द गेस्ट एंड वी विल सी इफ एनी अदर गेस्ट आल्सो वांट्स टू जॉइन अस. सो दैट डे द एचआरएम ट्रेनिंग, वी हमारा जो शाम का टी टाइम होता है फॉर एम्प्लॉयज, वी ऑर्गेनाइज दैट टी टाइम नियर द फुटबॉल फील्ड. वी ऑर्गेनाइज अ फ्रेंडली मैच, पिक्ड अप अ फ्यू ऑफ आवर टीम मेंबर्स, वी इनवाइटेड दैट पर्टिकुलर गेस्ट टू कम एंड प्ले, कि आप आइए खेलिए हमारे साथ. And the guest was really happy to take up that. हम कुछ और दूसरे गेस्ट को भी अप्रोच किए जो कि काफी अपने फिटनेस पे ख्याल रखते हैं, जिमिंग करते हैं, जॉगिंग करते हैं, उनको भी बुलाया हमने.
तो उनमें से भी 4-5 लोग आके ज्वाइन किए एंड वी हैड वन लाइक गुड फुटबॉल मैच वी हैड. गेस्ट ऑल्सो एंजॉयड, द टीम एंजॉयड, इट वॉज ओवरऑल अ वेरी गुड मोमेंट. And the day guest was leaving the hotel, he wrote a very big note on TripAdvisor thanking the hotel for understanding his fondness towards football. और उसको सिर्फ उतना ही नहीं, he also thanked the server के server कितना observant है कि वो 30 seconds के conversation में pick up कर पाया कि guest को football कितना पसंद है. If you have good eye for detail, आप लोगों के बॉडी लैंग्वेज में क्लूज पिकअप कर सकते हो, उनकी बातों से उनके पसंद नापसंद जान सकते हो. इट्स वेरी गुड टू बी ऑब्जर्वर. नेक्स्ट इज लिसनिंग. हमने लिसनिंग पे एक्सटेंसिवली डिस्कस किया है लास्ट क्लास कि जब भी किसी को सुनिए, ओपन माइंडेड रखिए, बायसेस मत रखिए, उसका व्यू पॉइंट समझने की कोशिश करें, स्पीकर पे फोकस करें, वो क्या बोल रहा है, क्यों बोल रहा है, और वर्बल क्लूज को देखिए और उनको एक्नॉलेज कीजिए. हमने डिस्कस किया है बॉडी लैंग्वेज में कि कम्युनिकेशन में आपके वर्ड्स की वैल्यू 8-10% होती है, साउंड की वैल्यू 28-30% या 32% होती है, और आपका बॉडी लैंग्वेज का वैल्यू 55-60% होता है कम्युनिकेशन में. इसीलिए बॉडी लैंग्वेज इन सबको ग्रैप करने के लिए, जब आप सुने, व्हेन यू आर एम्पैथेटिकली लिसनिंग, हम सिर्फ कानों का इस्तेमाल नहीं करते. यू डोंट लिसन विद योर इयर्स, यू इम्पॉर्टेंटली लिसन विथ योर आईज एंड हार्ट. आप आंखों से देखते हो अच्छे से अलर्ट में ताकि आप ग्रैप कर सको सही मैसेज, और आप उसको फील करते हो इन योर हार्ट, द सिचुएशन, द इमोशन वी फील, एंड देन ओनली वी प्रोसेस द कंप्लीट मैसेज एंड रिप्लाई. दैट्स इम्पॉर्टेंट. वेन यू वॉन्ट टू एम्पथाइज, यू नीड टू फील द पर्सन इमोशंस इन योर ओन हार्ट, तभी आप उसके लिए कुछ कर सकते हो जेन्युइनली. Okay, before we discuss the next point, I'm sure हम सबने बचपन में एक कहानी सुनी थी जिसमें कि 6 लोगों की आंखों में पट्टी बांध के एक हाथी के चारों तरफ उन्हें खड़ा कर दिया जाता है और उनको बोला जाता है कि आपके सामने जो भी है, जो ऑब्जेक्ट है, उसको टच करके बताइए कि आपने क्या फील किया, क्या पकड़ा है आपने. तो उन 6 लोगों को हाथी के इर्द गिर्द खड़ा कर दिया जाता है. एक आदमी जो हाथी के टस्क या हाथी के दांत को पकड़ रहा है वो बोलता है कि इट्स अ स्पियर, ये एक भाला है. एक जिसने हाथी की सूंड पकड़ी है वो बोलता है कि मैंने सांप पकड़ा है. एक जो हाथी के कान के पास खड़ा है उसके पास उसको काफी हवा फील हो रहा है तो वो बोल रहा है कि मैं पंखे के पास खड़ा हूँ, मेरे सामने शायद पंखा है. एक जो हाथी के पेट के पास है उसको लग रहा है कि बहुत बड़ा सा दीवार है, समथिंग रफ एंड बिग इज देयर इन फ्रंट ऑफ हिम. जो हाथी के पैर के पास खड़ा है उसको लगता है कुछ रफ और काफी मोटा सा उसने पकड़ा हुआ है, और जिसने पूंछ पकड़ी है उसको लगता है कि उसने रस्सी पकड़ी है. पर इन 6 लोगों में से 6 लोगों को किसी को नहीं समझ में आया कि उन्होंने सामने खड़े हुए हाथी को पकड़ा है या फील किया है. 6 लोगों ने सेम चीज को बिल्कुल अलग अलग बताया. क्यों? क्योंकि उन्होंने हाथी को अलग तरीके से परसीव किया, अलग सिचुएशन में. ऑल 6 पीपल आर नॉट स्टैंडिंग इन वन प्लेस एंड टचिंग वन पार्ट और वन बॉडी पार्ट ऑफ द एलिफेंट. दे आर टचिंग डिफरेंट बॉडी पार्ट ऑफ द एलिफेंट एंड दैट इज एंड प्लस their perception is different because of the different scenario. पहला उनका perception में problem ये है कि उनकी आंखें बंद हैं, तो वो सिर्फ touch वाला sense use करके perceive करने की कोशिश कर रहे हैं. That's why उन्होंने feel किया कि पूंछ तो round round रस्सी जैसा है, तो मैंने रस्सी को पकड़ा है. हाथी के दांत strong है, थोड़े से point नुकीले हैं, तो वो spearhead की तरह लग रहा है. इट इज बिकॉज उनका परसेप्शन अलग है बिकॉज ऑफ डिफरेंट सिचुएशन. वो हाथी के अलग अलग बॉडी पार्ट को फील कर रहे हैं. उनका सिचुएशन ये है कि उनके आँख बंद है, वो अलग सेंस अलग चीजों को टच कर रहे हैं. सो परसेप्शन समझना बहुत जरूरी है ताकि हम सोचें कि आगे वाला जो बोल रहा है वो क्यों बोल रहा है. आगे जो ये लोग बोल रहे हैं वो हाथी को रस्सी बोल रहे हैं, भाला बोल रहे हैं, स्नेक, ट्री, स्पियर बोल रहे हैं,
क्यों बोल रहे दैट इट इज नॉट एन एलिफेंट बट इट इज अ स्पीयर और अ स्पैन और अ स्नेक. उनका परसेप्शन अगर हम समझे, देखिए अगर आप परसेप्शन समझे तो आंसर का, अगर आपको आंसर गलत लग रहा है तो क्यों गलत है उसका रियल रीजन समझ में आएगा. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड अदर्स पर्सन्स पर्सपेक्टिव. जो मेरे लिए एम है वो शायद आपके लिए डब्ल्यू है, क्योंकि हम लोग डिफरेंट सिनेरियो में खड़े होके वो सेम लेटर को ऑब्जर्व कर रहे हैं. सो व्हेन आप दूसरे का पर्सपेक्टिव जब समझने की कोशिश कर रहे हैं उन पे फोकस दीजिए. फोकस ऑन योर गेस्ट और द पर्सन स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ यू. देखिए दूसरे का परसेप्शन समझने के लिए अपने स्टेट ऑफ माइंड को भूलना पड़ेगा. ये लेटर मेरे लिए एम है, ये मुझे भूलना है और मुझे सामने वाले के स्टेट ऑफ माइंड को फोकस करना है कि अच्छा सामने वाले के लिए ये लेटर डब्ल्यू है. हम उनके सिचुएशन को, उनके स्टेट ऑफ माइंड को फोकस करेंगे तब हम समझ पाएंगे कि उनके जरूरतें क्या है और उसी हिसाब से हम सर्विस डिजाइन करके दे पाएंगे. सो अंडरस्टैंडिंग अदर्स पर्सपेक्टिव इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज हाउ यू रेस्पॉन्ड. सी जब आप आपके सामने कोई आके कोई डिस्ट्रेस सिचुएशन में बोलता है कि मेरे घर में ये हादसा हो गया है या मेरे साथ ये हो गया है या मैं कल अच्छे से सो नहीं पाया, मैं कुछ इशू हो गया है, थोड़ा सा माइल्ड शॉक या दुख दिखाने से इट्स नॉट हार्मफुल. इनफैक्ट इट विल शो दैट यू आर ट्राइंग टू एम्पथाइज विद हिम. इसने बोला मेरे दोस्त के साथ एक्सीडेंट हो गया है, तो शो हिम अ शॉक. हरी कैसे हुआ, व्हाट हैपेंड, कहाँ पे हुआ, हाउ इज ही डूइंग नाउ. शो दैट कंसर्न, द एक्सप्रेशन ऑफ शॉक एंड कंसर्न इन योर टोनैलिटी इन योर फेस. यूज टर्म्स लाइक आई अंडरस्टैंड, मैं समझ सकती हूँ तुम्हें क्या फील हो रहा है, मैं तुम्हारे लिए कुछ जरूर करूंगी, आई विल डू दिस फॉर यू, या आई अपोलोजाइज सिंसियरली. दीज फ्यू थिंग्स आर द बिगनिंग ऑफ शोइंग empathy, and if you are able to use the situation of blur, be observant, listen to people, understand others' perspective and respond accordingly, uske baad aap service ko jaise design karke denge you will be able to empathize perfectly with the guest and guest will in fact feel good taking your service and you know he would be very happy to accept whatever you have given him on the platter. Now, when we had discussed empathize करने के लिए हमें blur follow करना है, पहला चीज हमने discuss किया being observant, और उसके लिए हमें alert रहना बहुत जरूरी है. Now, see this picture. Is this girl alert या उसका focus कहाँ है हम बता सकते हैं सही तरीके से? नहीं. Even the second person, इसका focus कहाँ है हम नहीं बता सकते. His focus is on driving or drinking coffee, donut or on the phone, हमें नहीं पता. In the same way, the third person, इनका focus इनके breakfast पे है, newspaper पे है या laptop पे है, we don't know. In fact, वो juice pour कर रहा है अपने cereals पे. Same with the fourth person, fifth and the sixth. सब See the sixth person, he is sitting in a board meeting. But inka focus in the manager or supervisor jo bol raha hai usme hai hi nahi. He is lost in his own thoughts. The person who is pressing, wo t-shirt press kar rahe ho, he is focused on the press or on the phone, we don't know. So alert, hamari brain ko ek jagah focused on alert rehne ke liye, we need to be present in the present. And that leads to a question of our state of mind. The question is my mind full or I am mindful? मेरा दिमाग भरा हुआ है कुछ चीजों से या मेरा दिमाग वही है जो काम मुझे करना चाहिए. And my head is there and I'm focused there. See, आजकल के scenario में mindfulness is really a very tricky skill to achieve. रीजन में हम इतने सारे टेक्नोलॉजी से इंफ्यूज्ड है कि हमें हर टाइम बैकग्राउंड से कुछ ना कुछ चलता ही रहता है हमारे. सी वेरी बेसिक, मैं यहाँ आपसे एक सेशन ले रही हूँ, आई एम डिस्कसिंग सच एन इम्पोर्टेंट ट्रेट्स इन आवर पर्सनालिटी, बट ऑन द बैकग्राउंड आई नो कि आई एम गेटिंग अ पॉपअप ऑफ माई मेल
या फिर शायद व्हाट्सएप आ रहा है, या मेरे दिमाग में शायद एक मोमेंट के लिए ये भी आया कि अच्छा मुझे सेशन खत्म करने के बाद ये चीजें करनी है। पर अगर मैं दिमाग को कंट्रोल करके प्रेजेंट में वापस नहीं लाती हूँ, इफ आई डो नॉट कम बैक टू द प्रेजेंट, तो जो काम मैं अभी कर रही हूँ कि मैं आपसे माइंडफुलनेस पे डिस्कशन कर रही हूँ या एम्पथाइजिंग सर्विसेज पे डिस्कशन कर रही हूँ, ये डिस्कशन सही तरीके से होगा ही नहीं। माई जॉब विल नॉट बी फ्रूटफुल इफ आई एम नॉट प्रेजेंट इन द प्रेजेंट। सो माइंडफुलनेस इज एक्चुअली अ स्टेट ऑफ योर ब्रेन विच कीप्स यू अलर्ट इन योर करेंट सिनेरियो। और आपके दिमाग में जो इतना सारा चीजें भरे हुए हैं, आप जैसे पिक्चर दिखा रहे हैं कि आप पार्क में चल रहे हो पर दिमाग में आपके 100 चीजें हैं, ये नहीं होंगी। सो इफ यू वॉन्ट टू डिफाइन माइंडफुलनेस, इट इज अ स्टेट ऑफ एक्टिव ओपन अटेंशन ऑन द प्रेजेंट। ये कॉन्सेप्ट है कि आप यू आर अवेयर अबाउट योर प्रेजेंट सिनेरियो, आपके साथ प्रेजेंट मोमेंट में क्या हो रहा है आपको पता है, आपके साथ के क्या हो रहा है, आपका दिमाग क्या सोच रहा है, कहाँ है, आपके बॉडी के साथ क्या हो रहा है, आपके आसपास क्या हो रहा है। यू आर अवेयर एंड ट्यून्ड विद एवरीथिंग। लाइक फॉर एग्जांपल, आप एक शेफ हो, आप रेंज में पास्ता बना रहे हो, ठीक है। सो व्हेन यू आर डूइंग, व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग द डिश माइंडफुली, इट मींस दैट यू आर अवेयर ऑफ योर सेल्फ। मुझे पता है कि मेरा काम अभी पास्ता बनाना है, मेरा दिमाग भी यही है, इट इज गिविंग टेलिंग मी कि हाँ मेरा फोकस मेरे पास्ता पे है, एंड सी कि पास्ता सही से पका है या नहीं, ओवर कुक तो नहीं हो गया, सॉल्ट सीजनिंग ठीक है या नहीं सॉस में। इट इज अवेयर अबाउट माई बॉडीज फिजिकल कंडीशन। लाइक जैसे मैं अभी पास्ता बटर डाला है मैंने पैन में, वो स्पिल करके गरम बटर या गरम तेल मेरे हाथ में गिर गया, सो आई एम एबल टू फील द बर्न ऑन माई स्किन। वॉट इज हैपनिंग इन माई एक्सटर्नल एनवायरमेंट, एक्सटर्नल एनवायरमेंट में हो सकता है एक ट्रेनी आपको मीजा करके दे रहा हो, वो कटिंग चॉपिंग करके दे रहा हो, आप उसको असिस्ट बोल रहे हो कि अच्छे से हुआ या नहीं, आपके शेफ बोल रहे हैं कि प्लेटिंग अच्छे से करो, F&B पर्सन इज स्टैंडिंग ऑन द पास और वो बोल रहा है कि आप जल्दी ऑर्डर दीजिए, ऑर्डर मुझे 5 मिनट में टेबल पे लगाना है। ये सारी चीजों के साथ इन द सेम मोमेंट इफ यू आर ट्यून्ड, दैट इज कॉल्ड बीइंग माइंडफुल। यू एक्नॉलेज कि आप पास्ता बना रहे हो, आपके हाथ में थोड़ा सा गरम बटर या तेल गिर गया, आपका ट्रेनी मीजा दे रहा है, आपको शेफ कुछ समझा रहे हैं, F&B वाला स्टैंडिंग ऑन द पास एंड सेइंग कि जल्दी ऑर्डर लगाओ। व्हेन यू आर एबल टू एक्नॉलेज एवरीथिंग दैट्स गोइंग ऑन इन योर एनवायरनमेंट, दैट इज कॉल्ड बीइंग माइंडफुल एंड बीइंग प्रेजेंट विद द प्रेजेंट। एंड ट्रस्ट मी, इट टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट टू बी एक्चुअली दैट मच फोकस्ड कि आप सब चीजें आपके आसपास जो है उसको ग्रैब कर। See, बहुत बार हमारा बॉडी प्रेजेंट में प्रेजेंट तो होता है पर हमारा माइंड नहीं होता है। माई माइंड इज नॉट प्रेजेंट वेयर माई बॉडी इज। सो दैट इज द क्वेश्चन दैट यू नीड टू आस्क इन एवरी सिचुएशन एंड टेक केयर ऑफ इट। लेट्स टॉक अबाउट एन एग्जांपल। आप लॉबी में खड़े हो एक VIP, एक कोई गेस्ट को वेलकम करने के लिए, VIP गेस्ट को वेलकम करने के लिए, एंड यू आर नॉट अवेयर कि गेस्ट कौन है। पर जैसे ही गेस्ट उतरते हैं अपने गाड़ी में, व्हेन ही कम्स टू योर लॉबी, यू रिकॉल कि अच्छा ये गेस्ट 1 महीने पहले आया था एंड ही हैड क्रिएटेड अ लॉट ऑफ रकस। आप लोगों ने उसको कंप्लेन गेस्ट, डिफिकल्ट गेस्ट बोल के टर्म किया हुआ है और आपका स्टेट ऑफ माइंड पास्ट में चला जाता है। अरे लास्ट टाइम गेस्ट आया था और इसने इतना प्रॉब्लम क्रिएट किया था, हर चीज पे कंप्लेन की थी, ही वॉज डिससैटिस्फाइड, जितना अच्छे सर्विस देने की कोशिश करो ही वॉज नेवर हैप्पी। या फिर आपका माइंड फ्यूचर में चला जाता है, अरे लास्ट टाइम ही वॉज डिससैटिस्फाइड, भगवान जाने इस टाइम फ्यूचर में क्या होगा, इस टाइम तो हमने उसको उसका फेवरेट रूम भी नहीं दे पाया बिकॉज दैट इज अंडर मेंटेनेंस, इंजीनियरिंग ने उसको, इट इज आउट ऑफ सर्विस राइट नाउ, इस टाइम तो बहुत ज्यादा कंप्लेन करेगा। बट शायद प्रेजेंट सिनेरियो में गेस्ट जो लॉबी में खड़ा है जिसको आपको वेलकम करना है, वो अपने पॉकेट से कुछ निकाल रहा था और उसका वॉलेट गिर गया। अगर आपका दिमाग भी बॉडी के साथ प्रेजेंट में प्रेजेंट होता तो यू वुड बी एबल टू सी दैट वॉलेट, पिक इट अप एंड हैंड इट ओवर टू द गेस्ट इंस्टेड ऑफ गेस्ट डूइंग इट ऑन योर ओन। पर आपका ध्यान प्रेजेंट में नहीं है, आप पास्ट में सोच रहे हो गेस्ट ने क्या किया, या फ्यूचर कॉम्प्रिहेंड करने की कोशिश कर रहे हो कि इस बार गेस्ट क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। सो दैट स्टेट इज नॉट कॉल्ड माइंडफुलनेस। हमारा दिमाग
पास्ट या फ्यूचर में जाएगा ही जाएगा। आपको आपके दिमाग को कंट्रोल करके वापस प्रेजेंट में लाना है। नो कम बैक टू द प्रेजेंट एंड सी व्हाट इज हैपनिंग अराउंड यू। वॉलेट गिर गया, दिमाग शुड कम बैक टू द प्रेजेंट, सी दैट। एंड हमारा हॉस्पिटैलिटी स्टैंडर्ड और इमोशन बोलता है कि हमें उठा के वो वॉलेट गेस्ट को देना है। सो वी शुड बी डूइंग दैट। सो विद दैट अ कंसर्न कम्स दैट हम लोग माइंडफुल क्यों नहीं हो पाते। See the cute cartoon picture here. One person is asking ke ye kya hai? Other one is saying simply, oh, nothing is just my mind. Mera mind ka state aisa hi hai. Itna sara clutter bhara pada hai mere mind mein. Itne sare jaal bune pade hai. Why does our brain become that chaotic or hum mindfulness nahi practice kar paate? These are the few reasons. फर्स्ट इज इनएबिलिटी टू फोकस। आजकल ये चीजें हम बच्चों में भी देख पाते हैं, बच्चे फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं आजकल, क्योंकि अभी ऑनलाइन में पढ़ाई चल रही है, सब कुछ चल रहा है। किड्स आर मोर इंक्लाइंड टू यूज ऑफ स्मार्टफोन एंड टैब्स। बच्चे भी व्हाट्सएप यूज करने शुरू कर चुके हैं, सॉरी दे आर यूजिंग डिफरेंट अदर गेम्स एंड ऑल, जिसके नोटिफिकेशन आ रहे हैं तो उनका फोकस डेविएट कर जाता है उनके पढ़ाई से। प्री ऑक्यूपाइड माइंड, आप आज काम के लिए निकलने वाले थे, आपके दोस्त का फोन आया कि he's met with an accident and he had to go and admit him in the hospital। आप छुट्टी नहीं ले सकते, you do not have leaves, your boss is not allowing you a holiday। आप काम पे आए हो बट क्या आप काम कर सकते हो? नहीं। आपका दिमाग आपके दोस्त के पास ही होगा, it will be preoccupied with his thought। वरी कर रहे होगे आप कि अब मेरे दोस्त की क्या हालत है, हैज ही रिकवर्ड, इज देयर एनी अदर सीरियस प्रॉब्लम दैट हैज हैपेंड। एंड ट्रस्ट मी, एवरी डे वी हैव समथिंग और द अदर टू वरी अबाउट। आई एम टॉकिंग टू यू, मेरे दिमाग में वरी है कि आई हैव 10 थिंग्स अदर टू बी डन बिफोर डे आफ्टर टुमारो बिकॉज आई हैव टू सबमिट अ रिपोर्ट टू समबडी। यू हैव सम अदर वरी, स्ट्रेस, फाइनेंशियल वरीज होते हैं लोगों में, ईएमआई भरना है मुझे, मेरे कार का लोन भरना है, फ्लैट का लोन भरना है, स्ट्रेस, वरी डेफिनेटली लीड्स टू स्ट्रेस एंड द वर्ड स्ट्रेस एक्चुअली गिव्स अस स्ट्रेस। बच्चों को स्ट्रेस हो जाता है। इंटरेस्टिंग थिंग इज फ्यू मंथ्स बैक वन किड इन माय अपार्टमेंट ही वाज टेलिंग मी आई एम रियली स्ट्रेस्ड। आई सेड व्हाई? मैं घर से बाहर ही नहीं निकल पाता, I'm not because of COVID, मैं physical activity नहीं कर पा रहा हूँ, I'm stressed because of that, I'm putting on some weight, and मेरा मुझे muscles jam लग रहा है, I don't feel my head is free। बच्चे also understand stress, and we big humans, हमारे लिए तो there are innumerable list of things that stresses out। Mindfulness ये होता है कि आप उसको कितना minimize करके positively handle कर पाते हो सारे stress को। एंड क्लाउडेड इमोशंस, बहुत बार होता है कि आपके फ्रेंड या आपके सामने जो है उसकी तरफ आपने नेगेटिव इमोशन पकड़ लिए और वो एक बादल बन के छाई गए, क्लाउड बन के इट्स देयर। मे बी एक आपके दोस्त के साथ आपकी लड़ाई हुई है, दैट टाइम ही वॉज एंग्री और उसने कुछ सोच के आपको कुछ बोल दिया, पर आपने वही चीज को पकड़ के रखा आगे तक। ही इज अपोलोजाइजिंग कॉन्स्टेंटली बट आप वो नहीं छोड़ रहे हो, और जब भी आपसे वो दोस्त बात करता है आप वही सिचुएशन में पहुंच जाते हो कि उसने मुझे वैसा बोला था। दैट्स कॉल्ड हैविंग अ क्लाउडेड इमोशन। दीज आर फ्यू रीजंस एंड वेरी इंपॉर्टेंट रीजंस जो हमारे साथ आए दिन होता रहता है, जो माइंडफुलनेस के लिए हिंडरेंस क्रिएट करती है। नाउ इफ यू हैव रीजंस, वी ऑल्सो हैव सम टूल्स जिसको हम यूज करके माइंडफुल बन सकते हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज डीक्लटर। जो मैंने अभी बोला कि आपका दोस्त से आपका झगड़ा हो गया, एक सिचुएशन हो गया है, वो जो सिचुएशन है वो दिमाग में क्लटर बन गया है, इट इज बिकम यू नो कचरा इन योर हेड, उसको निकालें प्लीज। डी क्लटर योर ब्रेन, अपने ब्रेन में जो चीज धूल की जैसे पड़ी हुई है उसको निकालिए। मेनी टाइम्स यू हैव टू फॉरगेट पास्ट इंसिडेंट सो दैट यू आर माइंडफुल इनफ टू कम्युनिकेट विद पीपल अहेड। You have to master the skill of forgiveness and forgetness. Forgive and forget that situation and take out all this rubbish from your brain so that you can
interact and be mindful more when you are talking to anybody or having a situation. Prioritize and organize, बहुत जरूरी होता है. See, देखिए हम सब financial crunches में जा रहे हैं, हमारे पास EMIs वगैरह बहुत कुछ है देने के लिए. उसको organize करके reminder डाल के रखिए. अगर आपको EMI महीने के 5 तारीख देनी है, आपका आप फोन में या लैपटॉप में कीप अ रिमाइंडर 3 तारीख का, ताकि आप 3 तारीख को बिल भर लो. सारा महीने वो चीज अपने दिमाग में नहीं समझे, EMI भरना है भरना है भरना है. डोंट कीप इट लाइक दैट. प्रायोरिटाइज योर वर्क. बहुत लोग होते हैं जब आज का दिन खत्म कर रहे हैं अपने ऑफिस में, कल का काम प्रायोरिटाइज करके जाते हैं. वो टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से एक फोर बॉक्स का चार्ट बना लेते हैं. वेयर दे हैव इट माय टास्क व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड अर्जेंट, इंपॉर्टेंट बट नॉट अर्जेंट, नॉट इंपॉर्टेंट बट अर्जेंट, नॉट इंपॉर्टेंट नॉट अर्जेंट. इन चारों बॉक्सेस में कल की जो काम है वो फिल करके जाते हैं उसके इंपॉर्टेंस और अर्जेंसीज को देख के. और कल जब आते हैं काम के लिए उस चार्ट को सबसे पहले देख के अपना दिन शुरू करते हैं. You will see if you practice that, आपका काम कितना ज्यादा ऑर्गेनाइज हो जाता है और आप एक काम भी नहीं भूलते हो. इनफैक्ट यू विल सेव सम टाइम एज वेल. लाइफ में भी ये चीजें करें, प्रायोरिटाइज. फैमिली टाइम इज फैमिली टाइम, प्रायोरिटाइज योर फैमिली. वर्क इज वर्क, डोंट कैरी वर्क होम. माइंडफुल एक्टिविटीज, ये चीज हम लाइफ में नहीं कर पाते हैं क्योंकि आजकल हमारे लाइफ में मल्टीटास्किंग हैज बिकम सो इम्पोर्टेंट. सिंपल काम सोचिए, डिनर. जब रात को आप बैठ के डिनर कर रहे हो, मेनी ऑफ अस, इनफैक्ट आई एम इंक्लूडिंग माई सेल्फ ऑल्सो, आई स्टिल हैव अ बैड हैबिट ऑफ डूइंग डिनर सिटिंग इन फ्रंट ऑफ माई टेलीविजन. यू नो फ्यू मंथ्स बैक माई न्यूट्रिशनिस्ट सेड मी दैट, पता तुम वेट क्यों गेन कर रहे हो. आई आस्क्ड व्हाई, बिकॉज यू हैव योर डिनर और योर मील्स इन फ्रंट ऑफ द टेलीविजन. मैंने पूछा ये कैसा लॉजिक है. सो शी सेड दैट आप इसीलिए वेट पुट ऑन करें क्योंकि आपका ध्यान तो आपके टीवी स्क्रीन पे है, कोई मैच चल रहा है, आप टीवी आपका डेली सोप देख रहे हो. तो आप खाने के टाइम में आप कितनी क्वांटिटी खा रहे हो और क्या खा रहे हो वो आप फोकस ही नहीं करते हो. मतलब आज सब्जी में तेल ज्यादा है या सब्जी में थोड़ा सा, यू आर टेकिंग मोर ऑफ फैटी थिंग, यू आर नॉट फोकस्ड. आपका फोकस खाने में तभी आता है जब आपने कुछ शार्प टेस्ट कर लिया, मे बी कड़वा और तीखा, which you know आपके senses को अलग level पे ले आता है, तब आप focus करते हो कि क्या आ गया. तब तक हम focus नहीं करते हैं. दूसरी वजह ये है कि बचपन में हमें सिखाया गया था कि जब भी खाओ खाने को अच्छे से चबा के खाओ, so that we derive the maximum nutrition for it, from it, and वो digest भी अच्छे से हो. But when we are focused in television or mobile phone, we do not do it. दो तीन बार we bite it properly, और जब it is enough to be swallowed, we swallow it. Our body also does not derive the proper nutrition. And I was really amazed कि एक खाने के टास्क को मैं फुल फोकस नहीं दे पा रही हूँ, and that is one of the reasons I'm being obese. And I'm still not being able to achieve it 100%. कभी कभार I'm able to sit and have my meal on the dining table, but sometimes I have it in front of television. So doing your activities mindfully is very important. जो अभी dinner time है तो मैं dinner में focus करूँ. टेलीविजन टाइम है तो मैं टेलीविजन में फोकस करूं. नेक्स्ट इज माइंडसेट, एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. आपका माइंडसेट ही आपको आगे काम करने के लिए मोटिवेट या डिमोटिवेट करता है. काम हो भी पा रहा है नहीं, ये माइंडसेट डिपेंड करता है. सी देखिए, आपके सामने एक काम है और ये बहुत मुश्किल है, पर अगर आपने अपने दिमाग को ट्रेन किया और माइंडसेट ये बोलता है कि नहीं, भले जितना मुश्किल हो मैं करके दिखाऊंगा, आई विल डू इट. जितनी भी मुश्किलें आए, यू विल बी एबल टू डू इट. यू विल फाइंड अ वे इधर और वेर, यू विल बी एबल टू क्रैक द प्रॉब्लम. बट आपने वो प्रॉब्लम देख के अगर पहले बोले ही भगवान ये इतना बड़ा सिनेरियो है, ये काम तो मुझसे हो ही नहीं सकता, आई विल नेवर बी एबल टू डू इट, भले कोई भी मुझे हेल्प कर ले. आपको जितने हेल्प मिल जाए, तरीके मिल जाए, वो काम आपसे होगा ही नहीं, बिकॉज आपने माइंड सेट में डाल ही दिया कि दिस इज वेरी डिफिकल्ट, मुझसे ये काम हो ही नहीं सकता. And if also you get ample help, you will not be able to do. So it is very important कि आप अपना mindset positive रखें, then only you and energetic रखें, then only you will be able to mindful and solve a lot of problems. And last but not the least, sharpen your axe.
to be mindful, your mind has to be active. Your mind should be aware of what's happening around. जनरल नॉलेज के बारे में पता होना चाहिए, देश में, दुनिया में, आपके आसपास क्या चल रहा है. थोड़ी बहुत, आई डो नॉट एक्सपेक्ट एवरीबडी टू बी गूगल, बट थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए कि आसपास क्या हो रहा है. जस्ट नॉट दैट, आपकी बॉडी की फिजिकल कंडीशन भी अच्छी होनी चाहिए. यू शुड बी फिट इनफ फिजिकली, यू शुड बी गुड इनफ टू डू ऑल काइंड ऑफ वर्क्स एंड एवरीथिंग, दूसरों को हेल्प करना. यू नो, यू शुड बी एट द टॉप ऑफ योर गेम एवरी टाइम टू बी माइंडफुल. There are a lot of benefits of being mindful. अगर हम mindfulness practice करते हैं, काफी सारे physiological and work benefits हमें मिलते हैं. Just to highlight some of it, आपका stress कम होता है अगर आप mindful ज्यादा होते हो. आपकी नींद अच्छी आती है, blood pressure कम हो जाता है. आप emotionally काफी active होते हो, cognition अच्छा हो जाता है. आप समझ पाते हो दूसरों को, उनकी emotion feel कर पाते हो, empathize कर सकते हो. क्रॉनिक पेन्स कम हो जाती है, जैसे कि स्पॉन्डिलाइटिस हो गया या फिर आपका माइग्रेन हो गया. इफ यू प्रैक्टिस माइंडफुलनेस, यू विल सी देयर विल बी अ गुड इफेक्ट इन योर प्रॉब्लम ऑफ माइग्रेन. इट हेल्प्स अ लॉट. आपकी मेमोरी काफी हद से इम्प्रूव हो जाती है. यू बिकम मोर केपेबल ऑन योर वर्क. इम्यूनिटी बूस्ट होती है. सो देयर आर अ लॉट ऑफ बेनिफिट्स इफ यू प्रैक्टिस माइंडफुलनेस. Now, when we are talking about mindfulness, people usually connect it to meditation. Yes, meditation is a very important and an active, and in fact, it's a fast method of achieving mindfulness. Or meditate karna, it takes a lot of effort. Ab ek baar mein, there are people who can meditate for 20 to 25 minutes, even for 30 minutes and beyond. I've seen them roz karte hain, but shuruaat mein aap nahi kar sakte ho. So, शुरुआत में दो मिनट के लिए मेडिटेट कीजिए. अपना आंख बंद कीजिए, फोकस ऑन योर ब्रीदिंग, फोकस ऑन योर सराउंडिंग, एक्नॉलेज द साउंड. एसी का साउंड आ रहा है, पीछे से गाड़ी की साउंड आ रही है. मेडिटेट फॉर 2 मिनट्स, इंक्रीज इट टू 5, इंक्रीज इट टू 10, बट डू सम ऑफ इट. इफ नॉट मेडिटेशन, डू सम ब्रीदिंग एक्सरसाइज, अनुलोम विलोम ये सब कीजिए. Even abhi to doctors bhi bol rahe hain, do that, it is good to clean your lungs and it is good for your respiratory system. Otherwise, do some balancing activity like walking. Walking by giving equal balance on equal foot. Dheere chaliye acche se, feel kijiye ki aap aapka balance ek foot se dusre foot mein shift kar rahe hain. Do some stress reduction activities. Some people listen to some music, some read some book. Some spend 5 minutes with the nature. Do some awareness exercise. एक moment में खड़े रहिए, चारों तरफ देखिए, आंखें बंद करके recall कीजिए कि आपने क्या क्या चीजें देखी. और do some exercise with your body. Do some yoga, do some stretching. Otherwise, you can take up another last method, that is of cleansing your soul. Some people do it by doing yoga. Some people do it by doing some religious work, like कोई कोई सुबह भगवान के यहाँ पूजा करने में शांति मिलती है, soul cleanse हो जाता है. किसी ने हनुमान चालीसा पढ़ ली ध्यान से, या गीता का एक पैराग्राफ पढ़ लिया. You know, you can take up any of the method here to cultivate mindfulness. But please take up something and make your mind more alert. Some recommendations that I would love to suggest here, which was suggested by one company who was doing her sessions with us for mindfulness. Some effective methods they have given us to practice on a daily work or busy life, which you can also try and do, is practice 3 mindful breaths. जब आप एक panic situation में हो या फिर कोई ऐसे situation में जैसे आपको लगता है कि आप घबराने वाले हो, stress बढ़ रहा है, थोड़ा देर रुकिए, 3 माइंडफुल ब्रेथ लीजिए. 3 बार गहरी सांस लीजिए. फील द एयर गोइंग इनटू योर लंग्स एंड कमिंग आउट. यू विल सी आपका दिमाग काफी हद तक नॉर्मलाइज हो जाएगा एंड विल कम बैक टू द प्रेजेंट. माइंडफुल लिसनिंग, आई हैव सेड, व्हेन यू लिसन टू द पर्सन प्रॉपरली, इमोशंस को पकड़िए. डिले इंस्टेंट रेस्पॉन्स, कोई भी सिचुएशन में थोड़ा रेस्पॉन्स को डिले कीजिए. आप किसी को सुन रहे हैं, उनको आपको रिप्लाई करना है, 2 मिनट रुकिए,
चीजों को अच्छे से अपने दिमाग में दो तीन बार सुनिए, फोकस कीजिए एंड देन रिप्लाई. टेक अ टी ब्रेक साइलेंटली. जनरली हम ब्रेक्स हमारे फ्रेंड्स के साथ लेते हैं, वी गो एंड ग्रैब अ कप ऑफ टी और हैव लंच विद फ्रेंड्स एंड ऑल. एक बार दिन में चाय अकेले शांति से पीजिए. आई डू इट. आई हैव माई मॉर्निंग टी अलोन, सिटिंग समवेयर नियर द विंडो और बिलो फैन, अलोन, नॉट नियर एनी फैमिली और एनीवेयर. इट गिव्स यू अ लॉट ऑफ टाइम टू थिंक व्हाट्स हैपनिंग अराउंड यू, टाइम टू यू नो रिलैक्स अ लॉट. माइंडफुल ईटिंग. Please practice eating one meal in a day and focus on the meal. Ab lunch, dinner, breakfast, jo bhi, pick up any one meal. Aur khate waqt apna phone, laptop, TV, sab kuch ko neglect kijiye and focus on what you are eating. And ye agar aap teenon meal ke saath kar payenge, aapki dietary habits bhi bade acche ho jayenge. Mindful walking. Nowadays, hotel mein to hum chalte bhi kam hai, we in fact run. Many times busy hai, bhasad hai, that's the term that we use in Indian hotels. But walking mindfully, at least some time of the day, aap shift pe ja rahe ho ya shift khatam karke niche aa rahe ho locker mein, do a mindful walk. Observe kijiye aapke charon taraf kya hua hai, kya chal raha hai, kya nahi chal raha hai. Spend some time with nature, 2 to 5 minutes, sit in an open garden. It will really help you take out a lot of stress, declutter and everything. I had done this exercise with my managers. Tea time activity, evening mein, sare managers ko maine smartphone, laptop or smartwatch nikal ke unko garden mein chhod diya tha, hotel ke rose garden mein. They had to spend the time alone. They even cannot talk to them, each other person also. Many of them said that it helped them to de-stress and work for next 4 hours. In fact, the chef took it up as an habit. Every time, jab unko thoda time milta tha, wo aake rose garden mein, if the weather is good, he used to spend 5 minutes there. Do a mindful recheck of things. Like aap ek report bana rahe ho, aap mail bhej rahe ho, ya simply WhatsApp mein message bhej rahe ho. Send button press karne se pehle ek baar acche se recheck kijiye. बहुत बार व्हाट्सएप में हमसे गलती होती है, टाइपिंग एरर हो गया, हमने भेज दिया, फिर हम उसको लिख के भेजते हैं, सॉरी टाइपिंग एरर, द व्हाट इज दिस. पहली बार भी अगर हम चेक कर ले, रीचेक कर ले माइंडफुली, देयर इज नो एरर. एंड व्हेन यू हैव एनी इमोशनल स्वेल, आप खुश हो, आप दुखी हो, इमोशनली इम्पैक्ट होने वाले हो, दैट टाइम प्लीज ब्रिंग बैक योर ब्रेन टू द प्रेजेंट, डू सम माइंडफुल ब्रेथ्स एंड ऑल. That will help a lot. Or you can even do a sitting meditation. Ek chair mein baith ke mindful meditation kijiye 5 minutes ke liye. Focus on your leg muscles, unki strength, on your muscles, on your body, your breathing and all of this. These will really help you to be mindful. Choti choti cheez roz practice kijiye, aadat ka hissa ban jayega aur aapka dekhiye focus kaafi badh jayega. With this, I come to the end of this session for today. द मेजर टेक अवेज आज के सेशन में था कि हमें एम्पथाइज करना है. वी नीड टू एम्पथाइज विद पीपल एंड एम्पथी कम्स फ्रॉम द हार्ट एंड माइंडफुलनेस इज द एक्टिव एबिलिटी ऑफ द ब्रेन. देखिए माइंडफुलनेस और एम्पथी हम पोजेस जरूर करते हैं, इट्स अ पार्ट ऑफ आर यू नो इमोशन ऑफ आर बॉडी, बट वी नीड टू प्रैक्टिस इट डेली और अच्छे से, सो दैट वी आर एबल टू गिव बेटर सर्विस एंड आर सर्विस इज फर्स्ट टाइम राइट. Because of mindfulness hai aur aware hai. With that, we come to the end of the sessions on interpersonal skills. Thank you so much, everyone, for being a part of this session today. If there is any questions, you can please type it out in the chat box. I'm ready to take up questions for discussion. If there is anything else, you all can definitely get back to me on my email ID that I'm putting down in the chat box. You can note it down. You can contact me on my email ID for any further discussions, support, or queries. I'm readily available on my email. Thank you so much for being a part of the Capacity Development Program on Interpersonal Skills. Today was the last session. We'll be dispatching certificates shortly. I also take this opportunity to request everyone to be in touch with us on all our social media platforms, on Facebook,
on LinkedIn, on Twitter, of both FHRAI and FHRAI IHM. If you want to have a look at the recording of this session that we had ahead or of today's session, you can visit our YouTube channel, that is FHRAI-IHM, to view the recording of the last sessions and this one, both of interpersonal skills and that of food production. Thank you so much for being an active member of hoteliering industry and being present for this capacity building program. I hope the tips and the tricks will be helpful to boost your skills and work effortlessly on the shop floor. Thank you so much. I hope to be connected to you soon with some other such initiatives, or see you in that industry soon. Thank you so much. Thank you, Shima Madam, for such a lovely and nice and empowering session today. I hope we can inculcate all the skills we have taught today, the mindful thing. We can perform the mindful tricks every day, that team meeting and everything. We can inculcate some features into our regular routine, which will help us to remove the stress from our lives. एक अच्छा सेशन हम आज कंप्लीट कर रहे हैं. वी आर इन द लास्ट सेशन नाउ एंड सो इट इज अ काइंड रिक्वेस्ट टू प्लीज राइट योर नेम्स एंड ईमेल आईडी इन द चैट बॉक्स फॉर द अटेंडेंस एंड द सर्टिफिकेशन, बिकॉज विदाउट नेम्स एंड ईमेल आईडी वी वोंट बी एबल टू डिस्पैच द सर्टिफिकेट्स. वन मोर थिंग, काइंडली फॉलो अस ऑन आवर सोशल मीडिया, बिकॉज FHRAI इज एक्चुअली डूइंग लॉट ऑफ थिंग्स फॉर hoteliers and everybody in the industry. And you can follow us on social media. So we have Facebook, LinkedIn, we have YouTube channel. For all the recordings, you can go to YouTube channel, FHRAI-IHM. You will find all the recordings over there. And please be with us. We might be having more programs in the future, and we might meet again. And thank you for becoming a part of this session. Keep safe till then, and hope for the best. Thank you very much. Thank you for being part of this capacity building program.